क्या आपको सोते समय खर्राटे आते हैं? इसका क्या रीज़न है? चलो मैं बताता हूँ। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को चपकना बिल्कुल ना भूलें। जब आप सो रहे होते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां इतनी ज़्यादा ढीली हो जाती है कि आपकी वायु मार्ग सक्रिय हो जाती है। जब आप सांस अंदर बाहर लेते हैं तो हवा को इस संकरे गले से गुजरने में कठिनाई होती है। आपका शरीर जबरदस्ती हवा को नीचे की ओर धकेलता है, जिससे गले की ढीली ऊतकों में कंपन होने लगता है। यही कंपन खर्राटों की परिचित आवाज पैदा करती है।